तो फिर तुम क्या चाहती हो लाइफ से बनी? रफ्तार, पागलपन। मैं उड़ना चाहता हूं नैना, दौड़ना चाहता हूं, गिरना भी चाहता हूं, बस रुकना नहीं चाहता। जब ऐसा कुछ करना चाहते हो ना तो सोचना नहीं चाहिए, बस कर देना चाहिए। एक ही शहर के, एक ही घर के, एक ही कमरे में तू अपनी पूरी लाइफ निकाल देगी, सोच के डर नहीं लगता? इंसान को डिब्बे में सिर्फ तब होना चाहिए जब वो मर चुका हो। फिर सैर चला, उड़ के छोड़ा है जहान नीच, मैं तुम्हारे अब हूँ हवाले।